तो ये देखें तकरीबन ये जो है ना 5 केजी का एक शलजम है। तो ये सारे खेत के अंदर वैसे ही पड़े हैं, जो भैंसों वाले हैं ना वो भी नहीं लेके जा रहे। रियाज भाई ऐसे ही आपने फेंक दिए, क्यों ये भैंसों वाले भी नहीं लेके गए? भैंसों वाले बरीक लाएगा ना, मोटे वाले खाते नहीं डंगर। वो भी नहीं खा रहे। हाँ। तो अभी इसका क्या बनेगा? वेखो न की पांदा पाए हुए ने, ऐसे ही पड़े हैं। ये देखो दोस्तों, ये पूरे खेत के अंदर इन्हों शलजम ही शलजम आपको नजर आएंगे। इन्हों रूटर ही फिरना है हुण। ये कल एक भाई ने रूटर फेरा, वो हाँ। रूटर के अंदर भी नहीं ये उतरे गए।